हाय एवरीवन, रावल न्यूडी में आपका स्वागत है। आज की इस वीडियो में ये एलजी की मशीन है, 7.5 केजी की है। इसका ये ड्रायर है, आवाज़ काफ़ी कर रहा है। इसका ये वॉशिंग तो बिल्कुल सही चल रहा है। इसका वॉशिंग शायद सही चल रहा है, बट ये ड्रायर आवाज़ काफ़ी कर रहा है। आपको चला के कभी चेक करवाते हैं। इसमें काफ़ी ज़्यादा आवाज़ आ रही है, तो अभी हम इसको चेक करेंगे आवाज़ किस चीज़ की है। तो इसमें मे भी कपड़ा ही फंस जाता है, कई बार कपड़ा फंसने की वजह से आवाज़ आती है। तो सबसे पहले इसका हम ये ऊपर वाला कवर खोल देंगे। ऊपर वाला कवर खोलने के लिए इसका हम यहाँ से इसका पेच का फंसा के इसको बाहर निकालेंगे। ऐसे ये बाहर आ जाएगा। ये पेचकस की मदद से हमने इसको बाहर निकाला है। ऐसे ये पेचकस से इसको बाहर निकालेंगे हम। ये ऊपर वाला कवर इसका बाहर आ जाएगा। उसके बाद इसमें कई बार क्या होता है, नीचे कोई कपड़ा वगैरह फंस जाता है, तो हम चेक कर लेते हैं एक बार। ऐसे हाथ डाल के इसमें चेक करेंगे। इसमें कपड़ा फंसा हुआ है, ये देखिए, ये इसमें कपड़ा फंसा हुआ है। ये हम कपड़ा बाहर निकालेंगे। ये देखो, कपड़ा गिर जाता है इसमें अगर हम स्पिन कैप नहीं लगाते कोई भी। ये इसमें कपड़ा फंसा हुआ था। और भी चेक कर लेते हैं। और तो कपड़ा में कुछ दिख नहीं रहा, तो अभी हम इसको ऐसे ही चला के चेक करते हैं। तो अभी इसमें बिल्कुल ही आवाज़ नहीं आ रही, बिल्कुल सही चल रही है। ये कपड़ा फंसा होता है, इसकी वजह से ये काफ़ी ज़्यादा मशीन आवाज़ कर रही थी। वीडियो में दी गई जानकारी अगर आपके काम की हो तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना। और वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।